तोते की बातें। एक घने जंगल में एक खूबसूरत सब्ज रंग का तोता। इसका नाम मीठू। मीठू बहुत बातूनी और होशियार था, लेकिन इसे एक आदत थी, वो दूसरे की बात नहीं सुनता। एक दिन जंगल में बहुत तेज आंधी वाली सब जानवर अपने मालिक को मजबूत बनाने में लगाए। एक नन्ही गिलहरी ने मीठू से कहा, मीठू, तुम भी अपने घोंसला मजबूत कर लो, आंधी वाली है। मगर मीठू हंस कर बोला, मैं तो उड़ सकता हूँ, मुझे किसी चीज का डर नहीं। शाम ही आंधी शुरू हुआ, आपको तेज के दरख्त हिलने से। मीठू उसने इसे पकड़ लिया, लेकिन तेज हुआ। आखिरकार वो थक कर एक शख्स से टकरा कर के नीचे गिर गया। सुबह हुई तो गिलहरी और दूसरे जानवर ने इसे जख्मी हालत में देखा। सब ने मिलकर उसकी मदद करना। गिलहरी ने प्यार से कहा, अगर तुम हमारी बात मान लेती हो तो चोट ना लगती। मीठू को अपनी गलती का एहसास, उसने सबसे मुआफी मांगी और वादा किया कि अब वो हमेशा दूसरों की बात कह रहे हैं। इस दिन बाद मीठू ना सिर्फ होशियार बल्कि समझदार भी बन गए। हमें हमेशा अच्छी बात सुननी और अपनी हिफाजत का ख्याल रखना। प्लीज लाइक एंड शेयर।